क्या नाम है आपका? सविता देवी। क्या दिक्कत था? दर्द है। दर्द था? हाँ। 2 दिन ट्रीटमेंट हुआ है ना? हाँ। तो कितना आराम है दर्द में? कुछ आराम है। अच्छा, कुछ आराम है। चलिए करते हैं। रिलैक्स, बॉडी को ढीला एकदम। छोड़ो। सांस लो, छोड़ो। कहाँ दर्द है? यहाँ कहाँ दर्द है? यहाँ कमर दर्द ठीक है ना? पूरे लंबे दर्द। सांस लो, छोड़ो। सांस लो, छोड़ो। सांस लो, छोड़ो। सांस लो, छोड़ दो। सांस लो, छोड़ो। सांस लीजिए, छोड़िए। सांस लो, छोड़ो। दर्द है। एक लंबा सांस, छोड़ो।